दोस्तों हमारा अभी सफर चल रहा है आसाम से उड़ीसा का, तो उसी बीच में हम लोग रुके हुए हैं और अभी हमारा सामान भी खत्म हो चुका है। तो आज हम लोग कुछ चिकन बनाने वाले हैं, तो चलिए चल के बनाते हैं। दोस्तों हमारा सारा चीज़ रेडी है, देख सकते हैं। प्याज है, लहसुन है, मिर्चा है, थोड़ा तेजपत्ता वगैरह है और चिकन भी धो करके नींबू गार करके रेडी रखे हैं। अब हमारा तेल गर्म हो रहा है। दोस्तों प्याज मिर्चा डाल दिए हैं, देख सकते हैं। भुनने का इंतजार करें, थोड़ा सा भुना जाएगा, उसके बाद इसमें चिकन डालेंगे। ये चिकन मेरा रेडी है। दोस्तों प्याज मेरा हो चुका है, अब चले चिकन को डालने के लिए। दोस्तों हमारा चिकन बनकर तैयार है, ये देखिए पूरा कंप्लीट हो चुका है। जबरदस्त बना है, शानदार एकदम। दोस्तों हमारा खाना बन चुका है, अब जा रहे निकालने के लिए। ये देखिए चावल है और चिकन है अपना। दोस्तों खाना बहुत ही टेस्टदार बना है। अब खा पी करके चलते हैं यहाँ से।